आज हमारे पास है एक 2022 टाटा टियागो एंड इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस कार के अंदर आने वाला 8 स्पीकर सिस्टम फ्रॉम हारमन। नाउ वैसे तो ये कार है एक ICNG वेरिएंट, दैट इज द CNG वेरिएंट ऑफ द टियागो, बट साउंड सिस्टम पे इंजन का कोई लेना देना नहीं है। सो दिस वीडियो विल वर्क फॉर एनी काइंड ऑफ टाटा टियागो दैट यू हैव, बट उस कार के अंदर हारमन का 8 स्पीकर सिस्टम आना चाहिए जैसे कि इस कार के अंदर है। सो विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। बट बाय द वे CNG की अगर हमने बात करी ही है, हमने इस कार का अपने चैनल पे एक बहुत डिटेल रिव्यू किया है जिसके अंदर हमने स्टाइलिंग, फीचर्स, प्रैक्टिकलिटी, कंफर्ट, ड्राइविंग एक्सपीरियंस सबकी बात कर रखी है। तो अगर आपको इस कार में इंटरेस्ट है या फिर आपको इस कार का एक डिटेल रिव्यू देखना है तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको ज़रूर चेक कर लें। बट एनीवेज इसी के साथ करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। राइट, कार के अंदर सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको इस कार की ऑडियो सेटिंग्स दिखाता हूँ, दिखाने के लिए कि हमारे पास इस कार के अंदर चेंजेबल चीज़ें क्या क्या हैं। फॉर एग्जांपल बेस, मिडिल और ट्रेबल तो हम चेंज कर सकते हैं, दैट इज़ इन एवरी कार। उसके बाद हम बैलेंस और फेडर की सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं। उससे होता क्या है, फॉर एग्जांपल मान लीजिए सिर्फ ड्राइवर यानी कि मैं अगर गाड़ी चला रहा हूँ तो मैं इसका फोकस अपनी तरफ रख सकता हूँ। इससे होगा क्या कि जितनी भी गाड़ी में ऑडियो होगी वो मेरी तरफ फोकस्ड होगी। सिमिलरली अगर मैं पैसेंजर की तरफ फोकस करना चाहता हूँ तो वो भी हो सकता है, रियर पैसेंजर की तरफ एंड दूसरे रियर पैसेंजर की तरफ भी मैं फोकस कर सकता हूँ उसको। लेकिन यूजुअली इसको हम बिल्कुल सेंटर में ही रखते हैं ताकि ऑडियो जो है वो बिल्कुल बैलेंस्ड रहे। उसके बाद हम इसके ऑडियो प्रीसेट्स में जा सकते हैं जिसके अंदर हमारे पास आता है फ्लैट, रॉक, पॉप, जैज, क्लासिक, स्पीच, यूज़र। अब ये जो चीज़ें हैं उससे होता क्या है कि सिर्फ और सिर्फ इनके कुछ प्रीसेट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैंने अपने हिसाब से बेस 10 और ट्रेबल 10 कर रखा है। वैसे ही अगर मैं फॉर एग्जांपल मान लीजिए ऑटो प्रीसेट में जाके डालता हूँ जैज, तो मैं जैसे ही बेस और ट्रेबल में जाऊँगा तो आप देख सकते हैं कि इसका बेस अब हो चुका है 0 एंड ट्रेबल अभी भी 10 का 10 ही है। तो इसका सिर्फ और सिर्फ यही है कि ये प्रीसेट्स ऑलरेडी सेट हैं कि बेस, ट्रेबल और मिडिल इस केस में क्या सेट होंगे। आपको इसका टैम्पर करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलराइट, सो ये बहुत अच्छा साउंड करने वाला सिस्टम है। लाइक आई सेड, हारमन का 8 स्पीकर साउंड सिस्टम इज़ एब्सोल्युटली अमेजिंग। कहीं पे भी मुझे ऐसा फील नहीं हुआ कि कहीं पे भी अननेसेसरी वाइब्रेशंस हैं। जैसे कई गाड़ियों के अंदर ऐसा होता है कि अगर आप बेस उसका बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो गाड़ी के दरवाजे में से आवाज़ आने लग जाती है या डैशबोर्ड में से आवाज़ आने लग जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं था इस कार के अंदर। इट साउंडेड वेरी वेरी गुड, काफ़ी ज़्यादा रिच बेस था एंड इन ट्विटर्स का काम एक्चुअली समझ आ रहा था, बिकॉज वेन एवर यू गेट दैट लो एंड बीट तो वो ट्विटर्स के ऊपर आराम से आप मेक आउट कर सकते हैं कि ट्विटर्स का एक्चुअली फ़ायदा होता क्या है। सो वेरी वेरी गुड साउंड सिस्टम, स्पेशली फॉर हेयर इन द फ्रंट सीट्स। अब चलते हैं इस कार के रियर सीट में एंड देखते हैं कि वो साउंड में कुछ डिफरेंसेस होते हैं या नहीं। पर्सनली मुझे नहीं लगता कि डिफरेंस पड़ेगा, रीज़न बीइंग वही 2 ट्विटर्स एंड 2 मेन स्पीकर्स हमें रियर सीट्स में भी मिलते हैं। तो बट स्टिल लेट्स गो बैक देयर।
एंड सो लाइक आई सेड, कोई ज़्यादा डिफरेंस तो मुझे नहीं पता चला आगे एंड पीछे, बिकॉज स्पीकर सेटअप सेम पड़ता है हमारे पास। वही 2 आगे ट्विटर्स आते हैं, वही 2 मेन स्पीकर्स पीछे आते हैं, एंड यही 2 ट्विटर्स आपको इन साइड पे मिलते हैं, एंड 2 मेन स्पीकर्स आपको नीचे की साइड मिलते हैं। तो ऑब्वियसली कोई सेंस नहीं बनता था कि आगे और पीछे की ऑडियो में कोई डिफरेंस पड़े, बट वही सेम ऑडियो क्वालिटी, रिच बेस, एब्सोल्युटली अमेजिंग ट्विटर साउंड आपको इस कार में मिलती है। द हरमन 8 स्पीकर सिस्टम एक्चुअली इज़ अ बिग थम्स अप। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, एंड फॉर अ फैमिली यू नो गोइंग फॉर अ लॉन्ग रोड ट्रिप इन द कार, इवन विद योर फ्रेंड्स और समथिंग, आपको इस गाड़ी के अंदर कभी कोई ऑडियो वाइज इशू नहीं आने वाला। एंड आई डोंट थिंक मैं किसी को रेकमेंड भी करूँगा कि इसके अंदर आपको एक्सटर्नल स्पीकर्स लगवाने चाहिए। सो पर्सनली मेरी चॉइस में भी मेरे को ये स्पीकर सिस्टम अ बिग थम्स अप। आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं। एंड सो ये था साउंड टेस्ट हार्मन के 8 स्पीकर सिस्टम का, जो हमें नई टाटा टियागो में आने को दिखता है। आपको ये स्पीकर सिस्टम कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। पर्सनली मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आया, एंड ऑनेस्टली जैसे मैंने आपको वीडियो में भी बताया, मैं किसी को इससे ज़्यादा अपग्रेड करने के लिए नहीं बोलूँगा फॉर अ नॉर्मल फैमिली हैचबैक। एंड सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर दिस वीडियो एज मच एज यू कैन, एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है आपके लिए नया कंटेंट निकालने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में।